दोस्तों, आपने कभी सोचा है कि कंक्रीट मिक्सर ट्रक का ड्रम हमेशा घूमता हुआ क्यों रहता है? क्योंकि ड्रम लगातार घूमते हुए अंदर भरे हुए गीले कंक्रीट के मिक्सचर को लगातार हिलाते रहता है ताकि कंक्रीट जमे ना। अगर ये ड्रम लगातार नहीं घूमेगा तो कंक्रीट और सीमेंट का मिक्सचर 1-2 घंटों में ही जम जाएगा। इसलिए ट्रक के सिलिंड्रिकल ड्रम में मौजूद स्पाइरल ब्लेड्स गीले कंक्रीट को जमने नहीं देती है। अगर गलती से ट्रक ट्रैफिक जाम में फंस जाए तो कंक्रीट पत्थर की जैसे कठोर हो जाएगा और उसे मशीन से छोटे छोटे टुकड़ों में काटकर निकाला जाता है।